सब्सक्राइब कीजिए घसेरी चैनल को और बेल आइकन दबाइए नए वीडियो देखने के लिए। घसेरी के सभी साथियों को नमस्कार। हमने पूर्व में उत्तराखंड के लोकगीतों और लोक नृत्यों की श्रृंखला चलाई थी। तब हमने चौंपला, थड़िया, झोड़ा चांचरी, बाजूबंद और न्योली के बारे में आपको बताया था। हमने तब कहा था कि इस श्रृंखला में हम बीच बीच में आपको उत्तराखंड से जुड़े अन्य लोकगीतों के बारे में बताते रहेंगे। तो आज बात करते हैं खुदेड़ गीतों की। मेरा आपसे अनुरोध है कि यह वीडियो आखिर तक देखिए। इसे केवल आप सुन भी सकते हैं, इसे आप महसूस कर सकते हैं। माफ़ी भी चाहता हूँ कि मैं गढ़वाली की बजाय हिंदी में अपनी बात कर रहा हूँ, लेकिन खुद और खुदेड़ गीतों के बारे में उन लोगों को भी बताना ज़रूरी है जिनके मन में पहाड़ के प्रति प्रेम मर चुका है। खुद उन्हें भी लगती होगी, बस उसे जागृत करने की ज़रूरत है। इसलिए यह मसला नहीं बनाना कि मैं हिंदी में बात कर रहा हूँ या गढ़वाली में। बस यही अनुरोध है कि अपने अंदर की खुद को ज़रूर जगाना, उसे सोने मत देना। और हाँ, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करना, क्योंकि हमें खुद जगानी है। आओ अब बात करते हैं खुद और खुदेड़ गीतों की। गढ़वाली लोक भाषा में एक शब्द आता है खुद। मैं पहाड़ी बंधुओं से एक सवाल करता हूँ, क्या आप खुद को परिभाषित कर सकते हैं? खुद को महसूस किया जा सकता है। बहरहाल, मुझे यह शब्द उन लोगों के लिए परिभाषित करना होगा जो उत्तराखंड के बारे में जानना चाहते हैं लेकिन वहाँ की लोक भाषाओं से अपरिचित हैं। सामान्य शब्दों में खुद का अर्थ है अपने किसी प्रिय से दूर रहने पर मन में पैदा होने वाली उदासी भरी व्याकुलता। थोड़ा विस्तार से समझें तो अपने प्रियजनों की याद आना और उसमें उठने वाली टीस, या अपने प्रियजनों से दूर होने का विरह, अपनों से मिलने की उत्कंठा, एकाकीपन में परिजनों की याद आना, घर की याद में खोना, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं होम सिकनेस। खुद असल में एक व्यापक शब्द है और इसे वही महसूस कर सकता है जिसे खुद लगी हो। और हम सभी को कभी न कभी खुद लगती है। इसी खुद से बने हैं खुदेड़ गीत, और मैं कहता हूँ कि हम पहाड़ियों को खुद बहुत अधिक लगती है। तभी तो उत्तराखंड की हर लोक भाषा में खुदेड़ गीतों की भरमार है। पहले के खुदेड़ गीत ससुराल में बेटी की विरह वेदना या दूर परदेश में गए व्यक्ति के घर की यादों में खोने पर केंद्रित होते थे। इनमें आप सीमा पर देश की रक्षा करने के लिए गए जवान की खुद को भी शामिल कर सकते हैं। पहाड़ों में पहले छोटी उम्र में शादी कर दी जाती थी, नया घर और तिस पर सास का क्रूर व्यवहार, मायके की याद तो सताएगी। इसी तरह से जब प्रियतमा अकेले काम में व्यस्त रहती है तो उसे अपने पति की याद आती है जो दूर परदेश में नौकरी के लिए गया है। यह कह सकते हैं कि मायके या पति या अपने किसी प्रिय की खुद को केंद्र में रखकर ही बनते हैं खुदेड़ गीत, जो बेहद करुणामयी होते हैं। इन गीतों में एक कहानी होती है, उनमें वेदना और संदेश होता है। अब इस गीत को देखिए जिसमें कौवे को बादलों और पहाड़ों के बीच से उड़कर माँ के पास संदेश पहुँचाने का आग्रह किया गया है। रे कागा बादल बीचा चले डांडू मेरो रे बार तू बोली दे कागा मेरी माँ जी माँ मेरी माँ जी माँ। इसी तरह से एक और गीत है जिसमें नवविवाहिता को सास मायके जाने से इनकार कर देती है तो वह अपनी सहेलियों को मायके जाकर अपने माँ पिताजी तक संदेश पहुँचाने के लिए कुछ इस तरह से कहती है। जावा गैल्याणो तुम मैत जावा मेरो रे बार माजिम ली जावा
मालू भैंसी को खट्टो दई, बेमा बोल्यान रोणी की छई। खुदेड़ गीत विरह के गीत हैं। यह दूर पहाड़ी पर काम कर रही महिलाओं के गीत हैं। सावन में पिया की याद आती है तो संदेश वाहक बादल बन जाते हैं। कुछ इस तरह से, उमा बतई कलेजा की छाप, चुचा ले आई ऊँथे अपना साथ। इस गीत में नायिका बादल को कहती है कि वह उसके पिया के पास जाकर कहे कि मेरे कलेजे में विछोहाग्नि से काले दाग पड़ गए हैं, और अगली बार जब तुम आओ तो उन्हें साथ लेकर आना। जब खुदेड़ गीतों का जिक्र आएगा तो गढ़वाली के महान गायक श्री नरेंद्र सिंह नेगी का जिक्र न हो ऐसा हो ही नहीं सकता है। नेगी जी ने हर तरह के गीतों को अपनी आवाज़ दी है और उनमें खुदेड़ गीत भी शामिल हैं। सावन में पहाड़ खिल उठते हैं तब वे अपने पूरे यौवन पर होते हैं। गधेरों और झरनों के कोलाहल के बीच होती है कोहरे की चादर। आखिर याद तो आएगी, खुद तो लगेगी, इसलिए सावन को पहाड़ों में खुदेड़ महीना कहा जाता है। विछोह की पीड़ा की व्याख्या करता है सावन यानी सौण। नेगी जी ऐसे में उस विवाहिता के मन के अंदर झांकने के लिए विवश कर देते हैं जिसमें मायके की यादें समाई हुई हैं, जिन्हें वह दर्द के जरिए इस तरह से बाहर निकालती है। सोना का मैना कोई कनु कोई रैणा कोई रीलो कली, सोना का मैना कोई कनु कोई रैणा। यह दर्द का गीत है, ठंडे दर्द का गीत, सतत चलने वाले दर्द का गीत। इस गीत में ठिठुरन है। यह थी खुद और खुदेड़ गीत। मेरे पहाड़ी भाई बहन इस खुद को समझ रहे होंगे, इसे महसूस कर रहे होंगे। इस खुद और खुदेड़ गीतों में उन्हें अपनापन नज़र आ रहा होगा। आखिर ये खुदेड़ गीत उनके मन के गीत होते हैं। सच कहूँ तो खुद और खुदेड़ गीतों के बारे में बताते हुए मैं स्वयं खुद में डूब गया हूँ। मन भर आया है, मुझे भी लग रही है बचपन, माँ पिताजी, भाई बहनों की खुद। ये खुद ही तो है जो मुझे अपनों से जोड़ कर रखती है। आज संचार क्रांति आ चुकी है, मोबाइल का जमाना है, लेकिन खुद का कोई विकल्प नहीं है। खुद मुझ पर पूरी तरह से हावी हो चुकी है। मैं जानू छो अपनी दीद दगड़ बात करणो जो मी खूणी, आप माँ बोजी भाई बहन सब कुछ आप सब खूणी। नमस्कार।